दोस्तों अभी के टाइम में बहुत सारे यूजर्स को फेसबुक स्टोरी में साउंड का प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आपको भी कुछ इस टाइप का प्रॉब्लम है, आपको किसी भी स्टोरी का जो है साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो आज के इस वीडियो में आपको जो है इसका परमानेंट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और जिसे ये प्रॉब्लम हो रही है उसे जो है इस वीडियो को शेयर भी कर देना। दोस्तों ये प्रॉब्लम जो है फेसबुक अपडेट करने के बाद हो रहा है। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं पहले प्ले स्टोर में जाके अपना फेसबुक जो है देख लेता हूँ कि मेरा अपडेट किया हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा फेसबुक जो है पहले से अपडेट किया हुआ है। ठीक है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं जो है एक स्टोरी देखता हूँ कि वाकई में जो है साउंड सुनाई दे रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे जो है मुझे साउंड सुनाई दे रहा है। ठीक है, अब मैं किसी दूसरे स्टोरी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देख लेता हूँ। तो मुझे तो स्टोरीज सुनाई दे रहा है। दोस्तों मुझे तो स्टोरीज का साउंड सुनाई दे रहा है। अगर आपको नहीं दे रहा है तो अब मैं आपको जो है कुछ सेटिंग्स बताऊंगा, आपको उसे फॉलो करना है। आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपने जो है कहीं पे डीएनडी मोड तो ऑन करके नहीं रखा है। अगर आपने डू नॉट डिस्टर्ब वाला मोड ऑन कर दिया है तो आपको जो उसे बंद कर देना है। ठीक है, उसके बाद आपको जो है एक बार फ्लाइट मोड ऑन करके कम से कम 10 सेकंड तक रखना है। जैसे कि मैंने जो है फ्लाइट मोड को चालू कर दिया, उसके बाद आपको कम से कम 10 सेकंड रुकना है। उसके बाद फिर से इसे ऑफ कर देना है 10 सेकंड रुकने के बाद। ठीक है, तो आपको जो पहले इतना कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। यहाँ से बैक आके आपको जो है फेसबुक पर क्लिक करके रखना है। तो यहाँ पे आपको जो है ऐप इन्फो का बटन दिखेगा। हो सकता है कि आपके फ़ोन में केवल आई दिखाई दे या फिर इन्फो दिखाई दे। ठीक है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, आपको जो है इस पर चले जाना है। तो यहाँ पे आपको क्लियर कैचे का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, अगर आप चाहें तो क्लियर स्टोरेज भी कर सकते हैं अगर आपको अपना फेसबुक का पासवर्ड याद हो। तो यहाँ से आपको इतना कर लेना है, यहाँ से आपको कैंसिल कर देना है। फिर यहाँ से आपको बैक आ जाना है। तो यहाँ पे आपको जो है एक और ऑप्शन दिखाई देगा फोर्स स्टॉप का। ठीक है, आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको ओके कर देना है। तो आपको जो है फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद आपको बैक आ जाना है। अब आपका प्रॉब्लम जो है 100% सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आपको फेसबुक में जाके देख लेना है कि आपका जो स्टोरेज का साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम हो तो और भी आप एक काम कर सकते हैं, आप जो है अपने इस प्रॉब्लम को रिपोर्ट कर सकते हैं, या आपको हेल्प एंड सपोर्ट में जाके रिपोर्ट प्रॉब्लम पे जाके यहाँ पे आपका रिपोर्ट प्रॉब्लम पे क्लिक करना है। फिर से आपको इंक्लूड पे क्लिक करना है। तो सबसे नीचे यहाँ पे आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर जाना है। तो यहाँ पे जो है अपना प्रॉब्लम लिख देना है, जैसे कि आपको साउंड प्रॉब्लम हो, साउंड प्रॉब्लम इन स्टोरी। तो आपको ये लिख के जो है इसे सेंड कर देना है। तो इसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। तो उसके बाद और एक आप काम कर सकते हैं, आपको करना क्या है, आपको प्रोफाइल पे जाना है। उसके बाद सबसे नीचे यहाँ पे लॉग आउट का ऑप्शन मिलेगा आपको। ठीक है, आपको एक बार जो है लॉग आउट हो जाना है। उसके बाद फिर आपको दोबारा लॉग इन हो जाना है। तो इसके बाद आपका प्रॉब्लम जो है 100% सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है सारी स्टोरीज का साउंड सुनाई देगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा।